Okay, so this is the electromagnetic wave that we were talking about yesterday, previous class. Now, whenever you talk about electromagnetic wave, we have the electric field and magnetic field. You can see here very clearly in red color we have the electric field and in blue color we have the magnetic field. So this is the electric field vector. Okay? This is a vector. And why this is vector? Because the electric field E is given by F by Q, where F is the FKI. What is F? Which force is this? Force between two charges. Electrostatic. Yeah. It is an electrostatic force, or it is also called as Coulombic force. So it is the force between two charges, and if we consider this as phase charge, then it becomes the electric intensity or electric field intensity, okay? Electric field vector. So this field vector will only travel in, say, suppose this is, say, x and this is y. So this is only, it will oscillate in xz plane. This is z axis, so xz plane, this one. Whereas we can talk about this as, this is a YZ plane in which we have this blue colored magnetic field. So this magnetic field vector. Now, yesterday we were talking about whether the polarized light intensity is higher than the incident, or it is lower than the incident. So it is obviously lower than the incident, because we are just selecting one plane. We are just selecting one plane. Others are rejected. They are not allowed. And therefore, the intensity reduces, obviously. Okay? So that is obvious. And now, if we rotate somehow, suppose this polarizing filter, if we rotate likewise, then what will happen? Instead of now yellow, this orange color will be selected. And then we will get the orange colored polarized light. Okay, I mean, in that plane, it may be orange color, it may be something else, we don't know. We are just representing it. Okay? And if we rotate still more, then sometimes this will be, this bluish color will be selected, and then it will come out. Okay, so it depends on the plane of polarizing filter, or the axis of polarizing filter. Now, in this diagram, you can see different planes. Okay. Now, this plane, the wave that you can see here, this plane will be, which plane it is? Come, sir. Bata. नहीं, ये देखो, ये किस किस इसकी साइड कौन सी है? ये एक साइड है, ठीक है, और एक वर्टिकल साइड है. तो वर्टिकल साइड इज जेड, एंड दिस साइड इज, ये कौन सी साइड है? वाई. वाई एक्स नहीं, एक्स इधर जा रहा है, एक्स इधर जा रहा है, ठीक है. दिस इज वाई एंड दिस इज जेड, सो दिस इज वाई जेड प्लेन. Okay. Now, which plane is this? Now, take this one. XZ plane. It is the XZ plane. Very good. And this is what we are seeing from the bottom. Okay. And this is XY plane. And this is the, this is not actual thing, which is what we can call projection of this plane. Projection. Kind of projection, not exactly projection, but kind of projection we are taking. Okay. Now let us see how it works. You can see this is now rotating. So this is left circularly polarized light. And then it has changed to the X polarized. You can see it is oscillating in X direction only. Now it has changed to right hand
circularly polarized light. And now it is changing to y polarized. Okay, it is parallel to the y axis only. Now let us see how it changes. Now when it is circularly polarized light, see on xz and yz plane, you can see on both there are two waves. Okay, but when it is say x polarized or y polarized, then you can see the polarization only on one plane, not on the other. समझ में आ रहा है? समझ में आ रहा है नहीं? तो दिस इज समथिंग लाइक दिस इज द कॉर्नर ऑफ योर होम. ओके सॉरी, दिस इज द कॉर्नर ऑफ योर होम एंड इज समथिंग सम स्प्रिंग लाइक ऑफ स्ट्रक्चर और वेव लाइक ऑफ स्ट्रक्चर एंड यू हैव द लाइट्स फ्रॉम दिस साइड एंड दिस साइड. देन व्हाट इज द आउटपुट दैट यू विल सी ऑन दिस वॉल एंड दिस वॉल. ये कॉर्नर पे जो वॉल होगी यहाँ पे आपको आउटपुट कैसे मिलेगा? दैट इज हाउ यू आर सीइंग दिस. दैट इज अ प्रोजेक्शन. दैट इज अ प्रोजेक्शन. क्लियर? सो व्हेन इट इज सर्कुलर यू सी बोथ ऑन बोथ डायरेक्शन यू हैव द वेव्स. बट इफ इट इज अ स्ट्रेट लाइन एक्स और वाई, सो इन व्हेन इट इज एक्स यू गेट ओनली इन एक्स जेड डायरेक्शन यू हैव द वेव्स. वेयर एज व्हेन यू हैव द y projection, sorry, y polarized, it will come to y, yeah, y polarized. Now you can see on only on yz plane, there is nothing on xz plane. Okay, so another way to represent this. Now you can just watch very carefully. When this vector tip is say vertical, ye vertical ho gaya, yahan maximum aa gaya, theek hai, red mein maximum aa raha hai. जब ये पीक वर्टिकल हो रहा है. नाउ व्हेन दिस पीक व्हेन दिस इज वर्टिकल, सी द ब्लू. ब्लू में कौन सी पोजीशन आ रही है? आगे धन में कि नहीं आया? Can you see that when this is going to pick, okay, say vertical, y direction में जब ये vector travel कर रहा है तो ये maximum की तरफ जा रहा है और ये blue वाला ये zero की, हाँ zero की तरफ जा रहा है. Minimum नहीं बोल सकते, minimum तो ये यहाँ पे ये भी हो सकता है minimum. So it is going to zero. I cannot stop it properly. Okay. Now you can see here, this is maximum and this is zero, zero line. It may be zero pi or two pi. Right? What is the difference between these two? Phase difference between these two. Kitna aayega phase difference? अरे तो बहुत आसान है. टू पाई कैसे आएगा? ये 90 डिग्री है, ठीक है, ये जीरो आ रहा है, दिस इज जीरो लाइन. दिस विल बी आइदर जीरो और पाई बाय पाई और टू पाई. तो इन दोनों के बीच का डिफरेंस कितना है? 90 और जीरो या 90 एंड पाई कितना आता है? सर 3π/2. नहीं, 3π/2 कैसे आएगा? 2π के साथ नहीं करना है, जीरो और पाई के साथ इसका डिफरेंस निकालो. π/2. सो व्हेन टू प्लेन पोलर, दिस इज अ प्लेन पोलराइज्ड लाइट एंड दिस इज आल्सो प्लेन पोलराइज्ड लाइट. ओके, सो व्हेन टू प्लेन पोलराइज्ड लाइट हैव द फेज डिफरेंस ऑफ से π/2, then they can form or they can combine and form the circularly polarized light. Are you getting what I mean to say? अगर आपके पास दो plane polarized light है, एक vertical में है एक horizontal में है, vertical plane and horizontal plane,
अब उन दोनों के बीच में अगर कोई भी डिफरेंस नहीं है, फेज डिफरेंस नहीं है, देन इट इज ऑफ नो यूज। ठीक है, तो इसका पीक होगा तो उसका भी पीक होगा, उसका ये ट्रफ होगा तो उसका भी ट्रफ होगा, तो दैट इज ऑफ नो यूज व्हेन दे हैव द फेज डिफरेंस ऑफ 5/2, 90 डिग्री का फेज डिफरेंस है, तब क्या होगा, दे विल कंबाइन टू फॉर्म अ सर्कुलरली पोलराइज लाइट। ठीक है, तो सर यस सर दिस लुक्स वेरी सिंपल टू कंबाइन दीज टू वेव्स विथ डिफरेंट पोलराइजेशन, डिफरेंट नॉट पोलराइजेशन, डिफरेंट फेज एंगल। इट इज स्लाइटली डिफिकल्ट व्हेन वी डू इट इन प्रैक्टिस। ओके, नाउ यू हैव सीन दिस, यू हैव सीन दिस, व्हाट इज दिस? ये डायग्राम आपने देखी है 12th में, फिजिक्स में नहीं पढ़ी है ये केमिस्ट्री में पढ़ी है आप लोगों ने। सर निकोल्स या इट इज निकोल्स प्रिज्म, एंड हाउ यू क्रिएट दिस निकोल्स प्रिज्म, हाउ यू डिजाइन दिस निकोल्स प्रिज्म, इट इज मेड अप ऑफ कैल्साइट क्रिस्टल। बेसिकली कैल्साइट इज अ बाय रेफ्रिजरेंट क्रिस्टल, बाय रेफ्रिजरेंट मतलब कल हमने पढ़ा था ना बाय रेफ्रिजरेंट, नहीं पढ़ा था, छोटी नो सर सी, छोटी सी मैंने एक इमेज दिखाई थी आपको, जिससे आपको दो अलग अलग इमेजेस दिखती है, एक की जगह दो दिखते हैं। रेफ्रिजरेंट मतलब जिसमें एक ही रिफ्रैक्शन, एंगल ऑफ रिफ्रैक्शन है, या रिफ्रैक्टिव इंडेक्स उसका एक ही है हर एक के लिए। ठीक है, इसमें क्या होता है कैल्साइट में, इफ योर पोलराइजेशन द लाइट, द पोलराइजेशन ऑफ लाइट इज डिफरेंट, सपोज फॉर एग्जाम्पल दिस इज वर्टिकल एंड दिस इज हॉरिजॉन्टल, सो दे विल ट्रेवल इन डिफरेंट डायरेक्शन विद डिफरेंट वेलोसिटी। ऑब्वियसली इफ द वेलोसिटी ऑफ दिस लाइट इन द मीडियम चेंजेस, द रिफ्रेक्टिव इंडेक्स ऑफ द मीडियम फॉर दैट वेव ऑल्सो चेंजेस। राइट, समझ में आ रहा है? अगर मान लो आप एक सिंपल सा रिफ्रैक्शन का एक्सपेरिमेंट लेते, तो व्हाट यू डू इज दिस, दिस इज अ क्रिस्टल, दिस इज अ ये क्या है, नॉर्मल नॉर्मल। ठीक, एंड देन यू पुट सम लाइट ऑन दिस से एट एंगल थीटा, व्हाट हैपेंस, यू गेट ओनली वन स्पॉट आउट ऑफ दिस। ठीक है, ऐसे एक रिफ्रैक्ट होगी ये वेव, दिस विल बी सपोज से आर एंड इट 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 विल कम आउट। ओके, ऑब्वियसली दिस एंड दिस विल बी पैरेलल, इवन दो यू डोंट फील दिस इज पैरेलल, बट दिस इज पैरेलल। नाउ यू विल गेट ओनली वन स्पॉट, वन इमेज ऑफ वन ऑब्जेक्ट। ठीक है, बट कुछ ऐसे भी होते हैं क्रिस्टल जिसमें ये ऐसे आपको दूसरी इमेज मिली, सो यू हैव टू इमेजेस फॉर द सेम ऑब्जेक्ट एंड यू हैव टू रिफ्रैक्टिव इंडेक्सेस। व्हाई? बिकॉज से म्यू इक्वल टू से दिस इज आर वन, दिस इज आर टू। ओके, सो म्यू वन विल बी इक्वल टू आर वन डिवाइडेड बाय, सॉरी, साइन आर वन डिवाइडेड बाय साइन थीटा। एम आई राइट? यस नो? सर नहीं, दिस इज साइन आई अपॉन साइन साइन आर, ध्यान नहीं है, ध्यान दो। तो दिस इज साइन इंसिडेंस, इंसिडेंस इज थीटा डिवाइडेड बाय साइन आर वन, देन इट बिकम्स म्यू वन, वेयर एज फॉर
for this different wave or different ray which is going in different direction, say R2 angle, say then this will be sine theta upon sine R2. ठीक है, आगे ध्यान में. सो द सेम थिंग हैपन्स, या द सेम थिंग हैपन्स विद द पोलराइजेशन. पोलराइजेशन में क्या हो रहा है, अगर आपका पोलराइजेशन वर्टिकल है या हॉरिजॉन्टल है तो आपको अलग अलग रिफ्रेक्टिव इंडेक्सेस मिलेंगे और वो रेज भी अलग अलग डायरेक्शन में जाएगी. ऐसा क्यों होगा, ऐसा क्यों होगा? Now these are the refractive indices with respect to say air, 1.4864 and then 1.526. ये कनाडा बालसम का है. What is कनाडा बालसम? क्या होता है कनाडा बालसम? दो प्रिज्म को जो अटैच करता है ग्लू वो. वेरी गुड. तो ये कौन से कलर का होता है, ट्रांसपेरेंट होता है कि नॉन ट्रांसपेरेंट होता है? येलो ट्रांसपेरेंट. ब्लू है ना वो. आपके केमिस्ट्री के बुक में ऐसा लिखा है कि द टू कैल्साइट क्रिस्टल्स, सॉरी द कैल्साइट क्रिस्टल इज कट डायगोनली देन इट इज पॉलिश सो दैट द एंगल बिकम 68 डिग्री. वो मेरे ख्याल से 72 या 70 समथिंग 6 रहता है. तो उसको कट करके पॉलिश करके उसको 68 तक लाया जाता है. देन द क्रिस्टल इज कट डायगोनली एंड देन इट इज सीमेंटेड टुगेदर यूजिंग द कनाडा बालसम. अब सवाल ये आता है कि अगर ये सीमेंट यूज किया तो ट्रांसपेरेंट कैसे होगा? देखा है कभी कनाडा बालसम या इस टाइप का कोई मटेरियल कहाँ पे? नो सर, नहीं देखा. हाँ यूज होता है. हाँ कहाँ यूज होता है? नहीं, इट इज वेरी सिंपल. अगर मान लो कि आपको ये बायफोकल से ग्लास बनाना है. बायफोकल ग्लास देखा है ना आपने? Yes. इस टाइप का. तो इसका फोकल लेंथ अलग होता है, इसका फोकल लेंथ अलग होता है. तो ये क्या ऐसे हाथ में पकड़ के फिर इसमें डाल देते हैं क्या फ्रेम में? ऐसे होता है या ऐसे भी होता है? दूसरे टाइप का ऐसे होता है. क्लियर? ये किस चीज से चिपकाए जाते हैं? चिपकाना ही पड़ेगा ना, क्योंकि दो अलग अलग वो लेंसेस है तो उनको चिपकाना पड़ेगा. तो ऐसे जो ऑप्टिकल एलिमेंट्स होते हैं उसको चिपकाने के लिए भी ट्रांसपेरेंट ग्लूज होते हैं. वो ग्लू है लेकिन ट्रांसपेरेंट है. तो ठीक है, ग्लू यूज कर लिया, फिर वो ग्लू तो आप कोई भी यूज कर सकते हैं. कनाडा बालसम ही क्यों यूज किया? नहीं समझ में आ रहा. ठीक है, मैं बताता हूँ आपको. कनाडा बालसम इसलिए यूज किया कि इसका जो रिफ्रेक्टिव इंडेक्स है कनाडा बालसम का, दैट इज इन बिटवीन द रिफ्रेक्टिव इंडेक्स ऑफ कैल्साइट फॉर द एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी रे एंड ऑर्डिनरी रे. इसलिए वो पर्टिकुलर वही सब्सटेंस यूज किया गया. नाउ व्हाट इज द यूज ऑफ ऑल दिस थिंग्स? So suppose the ordinary light is coming here and then it deviates because this is say air medium
and this is denser medium, so it will deviate away from the normal, sorry, towards the normal, ठीक है, not away from the normal. यहाँ पे normal कैसे आएगी? This is surface, इसको perpendicular. ठीक है, दिस इज एंगल ऑफ इंसिडेंस, दिस इज एंगल ऑफ रिफ्रेक्शन, वन एंड टू. सो द वन विच गिव्स द ऑर्डिनरी रिफ्रैक्शन फ्रॉम एयर टू डेंसर मीडियम, ओके, दैट इज कॉल्ड एज ऑर्डिनरी रे. लेकिन इस केस में ये एंगल का कुछ ज्यादा ही दिख रहा है हमें, ठीक है, एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी के लिए. नाउ व्हाट इज हैपनिंग विद ऑर्डिनरी रे एंड एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी रे? नाउ फॉर एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी रे this is 1.48, okay, and this is 1.5, okay, whereas for ordinary ray this is 1.6 and this is, sorry, 1.58, nay 0.2, okay. So now this is going from say denser medium to the rarer medium. It reflects back like this, okay, whereas this is going from rarer medium to denser medium, so it get refracted here and then it passes. So because of this refractive index difference, so the extraordinary ray will have different path than the ordinary ray. ठीक है, आर यू गेटिंग माय पॉइंट? यस नो? एक जगह पे रेयरर मीडियम से डेंसर मीडियम की तरफ जा रही है, तो दूसरी जगह डेंसर मीडियम से रेयरर मीडियम की तरफ जा रही है. आ गया धन में? So in case of ordinary ray, it get reflected, whereas extraordinary ray, it get refracted or transmitted. So that's why the path of the extraordinary ray and ordinary ray varies. Now let us see, if the path is varying here, if the path is varying, that means the refractive index are different and velocities are different. कैसे? ये जो डबल रिफ्रैक्शन वाले मटेरियल्स होते हैं, इनका स्ट्रक्चर हर एक डायरेक्शन में एक जैसा नहीं होता है. इसका मतलब क्या है? इसका मतलब ये है कि देर आर डिफरेंट टाइप्स ऑफ मटेरियल. वन, दीज आर दी, जस्ट अ मिनट, आई विल जस्ट शो यू विद दिस ब्लैंक स्क्रीन. Okay, so there are two types of material. One is called as isotropic. Do you know what is meant by isotropic? Isotropic kya hota hai? It is having same value when measured from different dimensions. To some extent, yes. बट सेम वैल्यूज किस चीज की? सेम वैल्यू किस चीज की? लेंथ, फिजिकल प्रॉपर्टी. फिजिकल प्रॉपर्टी नहीं, तो वो तो वुड की भी होती है. वुड का एक आपर अगर आप क्यूब बना लो, देन इट इज ऑल्सो सेम इन ऑल डायरेक्शन. इट कैन बी, क्यूब बनाओ तो फिर लेंथ, ब्रेड, हाइट एक जैसे होगी. विच फिजिकल प्रॉपर्टी? स्ट्रक्चर. विच स्ट्रक्चर? एटॉमिक स्ट्रक्चर. ओके, यू हैव गॉन टू डीप इन एटम. ओके,
एटॉमिक लेवल तक पहुंच गए, उससे थोड़ा सा ऊपर आ जाओ, कौन सी ऐसी प्रॉपर्टीज है कि वो डायरेक्शन डिपेंडेंट होती है कुछ ऐसा? या आपने जैसे डायरेक्शन चेंज कर दिया तो आप प्रॉपर्टी चेंज हो गई? आपने ईडी में पढ़ा होगा शायद, विच आर द शेप्स विच आर आइसोट्रोपिक। शेप की बात करते पहले, जिसका टॉप व्यू, साइड व्यू, फ्रंट व्यू एक जैसा होता है। अरे तो पढ़ा है ना आपने, ऐसा कौन सा है? हाँ हाँ बोलो, स्फीयर स्फीयर। यस, स्फीयर का आप टॉप व्यू ले लो, बॉटम व्यू ले लो, साइड व्यू ले लो, फ्रंट व्यू ले लो, इट इज सेम फ्रॉम ऑल साइड। एनी अदर? स्क्वायर नहीं, स्क्वेयर का टॉप व्यू कैसे रहेगा? स्क्वेयर इज टू डायमेंशनल, हमें थ्री डायमेंशनल चाहिए, तब जाके हम उसका ऑल साइड व्यू देख सकते। क्यूब क्यूब, क्यूब का आप कोई भी साइड ले लो, यू विल सी द सेम थिंग फ्रॉम ऑल साइड्स, दैट इज व्हाट इट इज कॉल्ड एज आइसोट्रोपिक शेप। नाउ व्हाट आर द प्रॉपर्टीज, फॉर एग्जांपल द लाइट प्रॉपर्टी, तो सपोज द लाइट इज ट्रेवलिंग फ्रॉम से दिस दिस क्यूब फॉर एग्जांपल,